subscribe our channel and press the bell icon and never miss any update from popbollywood.com. Abhishek and Pankajji, and we had a very beautiful team that we all shot in a small town called Chanderi, and I hope you guys like it. It's the perfect mixture of humor and horror, and great acting, and great directing. So it sounds really good. Producing. Yeah. Now, the only man who does not believe in Stri, ladies and gentlemen, Rajkumar Rao. Whoa! I don't believe in Stri, but I'm really scared of Stri though. फर्स्ट ऑफ ऑल कैसा लगा आपको ट्रेलर रियली ऑनेस्टली या थैंक यू सो मच ये एक ऐसी फिल्म है अनोखी फिल्म है यू नो हम बहुत फिल्म्स करते हैं लेकिन एक आई थिंक एक मात्र ऐसी फिल्म है जहाँ पर हम सबको इतना मजा आया आई थिंक पूरी टीम को लाइक अ फैमिली वी वर लिविंग इन चंदेरी इन भोपाल एंड इट वॉज इट्स अ रियली स्मॉल टाउन बट वी हैड नो कंप्लेंट वी वर जस्ट फोकसिंग ऑन मेकिंग अ गुड फिल्म एंड वी आर रियली प्राउड ऑफ द फिल्म एंड नाउ इट्स इन योर हैंड्स एंड आई होप यू गिव अस यू गिव द फिल्म अ लॉट ऑफ सपोर्ट एंड लव दैट इट टोटली डिजर्व्स So thank you for coming and thank you Dinu, Amar, the whole team, Raj, DK, Abhishek, Pankajji, Apar, Shraddha. Thank you so much. Thanks a lot, guys. And before we call the most important member of this film, the only Stri among these women, I'd like to just, among these men who are behaving like women, I'd like to just take a moment to thank Jio Studios, who's, this is their first association. Jyoti cannot be with us right now. But she's someone who has been part of 9 out of my 10 films in her previous institution. She's just joined Jio, and she sends her love, and she really, really believes in this film, but she can't be here. And I'd like to call Anil Thadani, who's been with us for a very long time. He distributes all our films, Whoa. And he's a very, very important part of the Maddock family. Actually, we have to take his permission before we make a film. And Abhishek, why have you left? You're so scared or what? Means you have to be on stage now. He's one of the most, what's the word we're looking for? The hidden talent in Stri. Okay, now what we're all waiting for and you guys are waiting for, ladies and gentlemen, Stri, is she or is she not? Shraddha Kapoor! Hello everyone. I really hope ki aap sabko trailer did you guys like the trailer okay that's a good reaction to I don't know ki aapko lag raha hai ki main stri hu ya nahi hu wo to pata chalega par main bahut excited hu pehli baar ek horror comedy ka hissa bani hu aur itni achhi opportunity mili mujhe to stand with everybody on stage to have this opportunity to work with such amazing talent thank you Dinu for thinking of me for this film thank you everybody Amar our director and so I really really hope ki aap hamari film ko support karenge and usko utna hi pyar denge jitna wo deserve karti hai so thank you everyone thank you ye hai ki main aap sabka bhooton ka experience kaisa hai asal zindagi mein zara bataye pankaj bhai agar aap start kare aur abhishek khatam kare मेरा तो बहुत भूतों से पाला पड़ा है 14 साल में भूतों के नीचे घूम रहा था ऐसा कुछ नहीं है मैं भूत प्रेत में उतना नहीं मानता हूँ बट रात अंधेरी हो तो डर तो थोड़ा नहीं है इतना ही है यू नो यार मैं तो बहुत फट हूँ ये मामले में ऑनेस्ट तो जब पहली बार एक्चुअली मैंने स्त्री का कट देखा और रात को मैं सो रहा था तो मैं बीच में उठ गया और मैं पर्दे के पीछे देख रहा हूँ इधर देख रहा हूँ उधर देख रहा हूँ तो इस पिक्चर का यूनिक बात यह है कि आपको जेन्यूनली हंसाएगी और बहुत डराएगी और बहुत सोचने पे भी मजबूर करेगी अपार साहब
यार मैं बिलीव नहीं करता हूँ इनमें, लेकिन मैं जब छोटा था तो मुझे सपने जरूर आते थे, रियली स्केरी, अदरवाइज मैं बिलीव नहीं करता हूँ। मैं पता नहीं भूतों में विश्वास करता हूँ कि नहीं, पर वो मुझ पर जरूर विश्वास करते हैं। तो इसलिए कहीं ना कहीं मुझे टकरा जाते हैं। चंदेरी में हम लोग शूट कर रहे थे एक्चुअली, एंड देयर इज एन इमेज व्हिच आई एक्चुअली आल्सो पोस्टेड ऑन इंस्टाग्राम और ऑन ट्विटर, आई डोंट रिमेंबर व्हिच, राज सर हैज क्लिक्ड, एंड इफ यू कैन गो बैक टू माय ट्विटर एंड यू कैन सी इट देयर, यू विल एक्चुअली, वी वर शूटिंग एट नाइट अराउंड 3 o'clock, 3:30, एंड दिस एक्चुअली देयर वाज समबडी पीपिंग एंड दैट थिंग हैड नो फेस एंड वी ऑल गॉट रियली स्पूक्ड आउट ऑफ दैट इमेज, रिमेंबर सर? या सो आई थिंक देयर आर एनर्जीज यार, आई एम श्योर, हो सकता है इन चेयर्स पे भी अभी कोई बैठा हो जो शायद हमें दिख नहीं रहा है, जिनके हाथ में कैमरा, जो शायद ये फिल्म ट्रेलर देख के एंजॉय कर रहे हैं, यू नेवर नो। श्रद्धा, एक्चुअली मुझे एक तो हॉरर फिल्मों से ही डर लगता है टू बिगिन विथ, तो जब मैंने हमारी ही फिल्म देखी तो मैं हमारी और बीच बीच में हंस भी रही थी, तो वो एक काफ़ी अजीब एक्सपीरियंस था, लेकिन भूत प्रेत में आई डोंट नो, डेफिनेटली रात को जब सोती हूँ तो एक छोटा सा लाइट ऑन रख के सोती हूँ, और हॉरर फिल्मों को मैं ऐसे एक्चुअली ज़्यादा देखती नहीं, तो आई थिंक मोर देन गेटिंग स्केर्ड ऑफ गोस्ट, आई थिंक आई एम स्केर्ड ऑफ हॉरर फिल्म्स। सो अभिषेक, आप भी सरप्राइज पैकेज हैं, ज़रा बताएं। नहीं, मुझे तो वैसे बचपन से भूत देखना था, लेकिन अभी तक देख नहीं पाया, तो मैं वेट कर रहा हूँ कि कब वो दिन आएगा। अमर, जब आप डायरेक्ट कर रहे थे फिल्म, तो कभी ऐसा एहसास हुआ, जैसा फोटो के बारे में जिक्र किया रासन ने, कि कुछ और ऐसी बातें कभी सपने में आई हों लिखने में या शूट करते वक्त? हाँ, बहुत बहुत बार होता था, कुछ ना कुछ तो होता ही रहता था, और नहीं भी होता तो हम लोग सोचते थे हाँ ये हो रहा है, वो भी होता था। और जब ये हुआ कि मुझे डायरेक्ट करनी है हॉरर फिल्म, तो हॉरर बहुत डर लगता था मुझे हॉरर फिल्म से, लेकिन हंसी बहुत ज़्यादा आती थी, मैंने कहा दोनों को मिक्स कैसे करें, और वैसे ही फिल्म आ गई हॉरर कॉमेडी, तो मैंने कहा मज़ा आएगा। अच्छा, दैट्स व्हाई द कॉमेडी पार्ट, दैट्स द कॉमेडी पार्ट फॉर पीपल हु डोंट रियली बिलीव इट। सो आई थिंक पीपल हु हैव रिटन इट माइट जस्ट बी एबल टू आंसर द क्वेश्चन इन एन एप्ट वे। 5 years ago when I was in college, not five, but yeah. 5 years ago. Maybe four. Three of us were going in the middle of Mahashivratri night when you're all about, we're all set freedom and you can go be up all night. So we were going around, we had lots of plans, we'll play, we'll go there, we'll do lots of nefarious activities. Somebody said, don't go to the edge of the hills, because wahan pe ek stri ghoom rahi hai. We were like, what the? So we were like, okay. He said, we want to see it now. Sure, the part of the festivities. So we drove up there. From the very far, we saw one figure. I don't know what it was. But since then, we wanted to make a horror comedy out of it. Because we were the fatus. Didn't want to go all the way there. But that's how it started. So you never believe it. The fact that we don't believe it makes it funny. Is it? सर आपको दर्द होता है कोई मारे तो आप बता दीजिए। तो सर ये वही हमारी फिल्म में भी, हम सब मर्द हैं हमारी फिल्म में और हम सबको बहुत दर्द होता है सर। मैं जब स्त्री आती है बहुत दर्द होता है सर। मेरा राज और डीके जी से सवाल है, इसके पहले एक फिल्म आई थी तलाश, इसमें जो थ्रिलर थी और कोइंसिडेंटली उसमें भी जो करीना कपूर का कैरेक्टर है वो एक प्रोस्टिट्यूट का था, तो ये कहानी हालांकि आपकी कॉमेडी है लेकिन कहीं ना कहीं इसमें भी वो एक तकलीफ, वो दर्द है जो उस कहानी में था कि एक औरत खो जाती है साहब और कोई। सी बेसिकली आई डोंट नो, इट्स अ स्ट्रेंज दैट यू कंपेयर बोथ द फिल्म्स, दे आर कंप्लीटली डिफरेंट जॉनर्स, बट व्हाट दिस फिल्म इज, द इनहेरेंट थीम ऑफ द फिल्म इज, इट्स अ सटायरिकल टेक ऑन द प्लाइट ऑफ वुमेन, ऑन वुमेन फॉर दैट मैटर। We didn't want to put a message in strongly and none of that stuff, but there is a continuous satire on how mard ko dard hoga, and you know, guys beware, guys don't go out at night, you know, ghumna acha nahi hai, acche kapde pehno, all that stuff is in the film in a very satirical way. So I think the message is included and not underlined. Yeah, it's also the only town in the country where men are not safe to go out at night. So hello, my question is Shraddha Kapoor.
तो इसमें अगर मर्द को दर्द होगा तो आपकी लाइफ में से कौन से तीन इंसिडेंट्स हैं जिसमें आपको सबसे ज़्यादा दर्द हुआ हो? Dirt can be actually physical or emotional. Physical, emotional. Any three incidents in your life. Of course, when I lost my mom, that was the most terrible pain, emotional pain. Uske alawa... Uske alawa kam? Yeah, we were playing... Yeah. No, Apar. Apar ne bahut run out karaya mujhe. Hum Chandri mein cricket khelte the, to har baar bahut dard hota tha. To wo bahut dard ki baat hai. Aur I think... जब भी लाइक सचिन के ऑलमोस्ट 100 मारने वाले होते थे पर आउट हो जाते थे तो बहुत दर्द होता था. आई थिंक कब सबसे ज्यादा दर्द होता है? डेफिनेटली दर्द दिया है. शायद कनेक्टिंग टू स्त्री जब दर्द दिया है तब थोड़ा सा दर्द भी होता है कनेक्टिंग टू द फिल्म. बट अपार्ट फ्रॉम दैट डेफिनेटली हार्ट ब्रेक इज़ क्वाइट वेरी पेनफुल, वेरी वेरी पेनफुल. पर उसके अलावा जब अगर दूर से मेरे सामने से एक प्लेट डिज़र्ट का जा रहा हो और किसी भी कारण से मैं वहाँ पहुँच नहीं सकती या वो मेरे पास पहुँच नहीं सकता तो बहुत दर्द होता है, बहुत बहुत दर्द होता है क्योंकि बहुत बड़ा वीकनेस है डिज़र्ट का. और बहुत सारे विजिट्स करती हूँ डेंटिस्ट को तो उससे बहुत दर्द होता है. एंड हाँ लेकिन स्त्री को दर्द नहीं होता. लेकिन हाँ आप तो स्त्री हैं नहीं. पता नहीं, पता नहीं. और मेरा ये सवाल पूरी टीम से है, आपको I think to lose a loved one, biggest fear. राजकुमार एंड अपार शक्ति आप लोग को डर किससे लगता है? डर सबसे ज़्यादा किससे लगता है पूरी दुनिया? जब मैं रेडियो पे था तो अक्सर डायलॉग बोलता था थप्पड़ से नहीं लगता पैर से लगता है क्योंकि यू नो द फिल्मी गाय ऑन रेडियो. बट अदरवाइज डर या किससे लगता है सर इस चीज़ से लगता है कि आई शुड नॉट लूज द नैक ऑफ हैविंग अ रियलिटी चेक. सर इससे डर लगता है. राजकुमार एंड पंकज सर आपको? मुझे ऊंचाई से लगता है. व्हाट अबाउट यू राजकुमार? मुझे या जो श्रद्धा ने कहा एक्चुअली टू लूज योर लव्ड वंस उससे बहुत डर लगता है. थैंक यू श्रद्धा. हाय श्रद्धा. सॉरी सॉरी आई हैव अ कोल्ड. सॉरी ऑन योर लेफ्ट हियर श्रद्धा. सॉरी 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 हियर. ओह on your left. Hi. The other left. The other left. Yeah. You have been wanting to do a comedy for a long time. I think you can get some. And I think Dinesh said that she has a lot of quirkiness in her. So, what is the experience? I mean, comedy, do you enjoy doing this? अगर quirkiness है नहीं वो I think आप सबको बाद में फिल्म के रिलीज के टाइम पे पता चलेगा. पर डेफिनेटली बहुत मज़ा आया जैसे राज ने भी कहा इस फिल्म का हिस्सा बनने का. डेफिनेटली एक बहुत न्यू एक्सपीरियंस रहा है मेरे लिए. एंड एवरी वन इज़ वेरी फनी इन रियल लाइफ तो उनकी कंपनी में ही बहुत मज़ा आया. एंड आई रियली होप कि सबको फिल्म पसंद आए. दैट्स ऑल. And which is a favorite horror film, you and Raj? Favorite horror film? Mine is Conjuring 1. No, mine. Mera favorite horror film nahi hai. Horror comedy is 3. Yes? जैसे हर फिल्म से होती है उम्मीद है कि लोगों को पसंद आए, उम्मीद है कि लोग सपोर्ट करें, उम्मीद है कि लोग एंटरटेन हो. श्रद्धा विच जॉनर यू एंजॉय मोर? विच जॉनर डू आई एंजॉय मोर? टू बी अ पार्ट ऑफ टू शूट और जस्ट टू वॉच एज एन एक्टर? I had a great time working on this film, so I would say that well.
आई थिंक बहुत ही अच्छा चेंज भी था क्योंकि काफ़ी सारी फिल्में द मूवीज दैट हैव बीन अ पार्ट ऑफ हैव बीन दे हैव हैड अ मोर इंटेंस जोन आई वुड से तो टू बी अ पार्ट ऑफ अ हॉरर कॉमेडी बहुत ही मज़ा आया बहुत मज़ा आया राज जस्टिन यू आर टुवर्ड्स योर लेफ्ट हियर Raj, as my colleague said, Mard Ko Dard Nahi Hota was a very famous tagline associated with quintessential macho hero. Several hit films and lots of awards. Is there a feeling of you feeling like a hero today, finally? I don't know how a hero feels, honestly. I feel like an actor. I wanted to be an actor. And I always want to feel like an actor. I don't know this term, honestly, hero. Mere paas actually koi script bhi leke aata hai na, bolta hai ki, sir, hamara jo hero hai na, main sochta hu, ek second. उसका कुछ नाम है कि वो हीरो ही नाम है उसका लेकिन वो जो कैरेक्टर है ऐसा ना एंड दिस सी द कैरेक्टर्स नेम व्हाट इज हीरो वी आर नॉट हीरोज हीरोज आर पीपल हु आर फाइटिंग ऑन बॉर्डर्स मैन फॉर अस वी आर नॉट हीरोज वी आर जस्ट डूइंग आवर जॉब दैट्स इट ऑल्सो आई रियली वांटेड टू आस्क राजन डीके आई मीन एनी ऑफ यू इफ यू कैन आंसर वेयर एग्जैक्टली डिड दिस स्टोरी ओरिजिनेट आई मीन इफ यू कैन गिव मी अ टाइमलाइन एंड द प्लेस ऑफ द लोकेशन और समथिंग लाइक दिस सी द आई वी एक्सपीरियंस इन आवर होम टाउन when we were in college 5 years ago. Which was small town, Andhra Pradesh. Sorry? Andhra Pradesh. This is in Andhra called Tirupati, the Balaji town. That's where we were studying, so that's where we experienced. Then we learned that it was happening in Bangalore also. Every language Nalaba. Seems to have this scent. And then there was something happening in the north, in a couple of small places. Then I heard it was happening in Thailand. So it's a little strange phenomenon. And it's just... Yeah, now it's going to happen in Bombay. So, you know, so it's pan. It's something that people have picked up in a weird way. It's not one of your true urban legends. It's an urban legend at the same time. Who made it up? Who can prove it? All that stuff is what's fun about the film. Hi, Rajkumar. Hi, Ravi. Hi, sir. Rajkumar, जल्दी करना चाहूँगा. जैसे कि उन्होंने आपसे सवाल किया हीरोइज्म के बारे में. आपकी शुरुआत की थी लव सेक्स और धोखा से उस वक्त ऐसी बहुत सारी फिल्में उस वक्त ज़्यादा बन रही थी एक हीरो जो टर्म है हमारे यहाँ हीरोइज्म ज़्यादा होता है फिल्मों में आप जिस तरह की फिल्मों का हिस्सा बनते आए हैं हाल ही में जो आई थी न्यूटन वो टर्म आपको लगता है डाइल्यूट हो गया है जब एक हीरोइज्म का जो फिनोमिना था वो ज़रा डाइल्यूट हो गया है अब जो हीरो होता है फिल्मों का बहुत रिलेटेबल चीज़ें करता है बहुत रियलिस्टिक चीज़ें करता है तो आप उस तरह की सिनेमा का हिस्सा बन गए हैं तो इस बारे में आपके की राय क्या है नो आई टोटली अग्री विद यू सर आई थिंक सिनेमा जिस गति से चेंज हो रहा है आई थिंक उसमें हीरो की जो सो कॉल्ड हीरो की परिभाषा है वो भी चेंज हो रही है दैट्स व्हाई आप देखेंगे आज मतलब हमारे सबसे बड़े सुपरस्टार आमिर सर भी वो भी दंगल करते हैं उन्होंने 50 साल के एक एक, एक पिता का रोल करते हैं तो कहीं ना कहीं हीरो की परिभाषा चेंज हो रही है एक जॉनर है एक्शन जॉनर जहाँ पे यू नो स्टंट्स होंगे बॉडी दिखानी होगी वो एक जॉनर है उसको आप अगर हीरो कहना चाहें तो आई डोंट नो बट आई थिंक अभी एक कैरेक्टर ड्रिवन स्टोरी आ गई है कंटेंट फाइनली यू नो इट्स गेटिंग इट्स ड्यू रिस्पेक्ट तो अभी हमारी ऑडियंस भी है जो वो कैरेक्टर्स देखना चाहती है स्क्रीन पे वो चाहती हैं कि एक्टर्स आके कैरेक्टर्स को निभाएं और कुछ एक नई लहजा लें नई बॉडी लैंग्वेज लें दैट्स वाई आई थिंक फिल्म्स लाइक न्यूटन और बरेली की बर्फी और संजू देयर सो मेनी फिल्म्स दंगल देयर डूइंग यू नो सो अमेजिंगली वेल एक सवाल और क्या पिछले 8 सालों में आपको अब ऐसा लगता है कि आपने बहुत सारी फिल्मों में छोटी छोटी भूमिकाएं की हैं गैंग ऑफ वसीपुर में भी और बहुत सारी फिल्मों में अब आपको लगता है कि मेन स्ट्रीम जो बॉलीवुड है उसने आपको एक बड़े स्तर पर एक्सेप्ट कर लिया है और आप बड़ी बड़ी फिल्में कर रहे हैं ऐसा कुछ एहसास होता है आपको अब एहसास आई डोंट नो सर ऑनेस्टली आई जस्ट आई गो लेट मी आंसर दैट ऑन हिज बिहाफ खुद आई थिंक खुद ये बोलना मुश्किल है कि एक्सेप्ट 100% कर लिया और आई थिंक बहुत लेट किया है He deserved it, I think, way before. Dinesh ji. Shraddha here. Shraddha, Saina Nehwal's biopic is in the making for a long time. There have been a lot of delays. What is the update? And finally, when will we get to see the final? I think first, let me let you guys figure out if I'm stri or no. Phir badminton racket rahungi. अगर इस फिल्म की बात करें दिनेश जी मेरा सवाल आपसे हाँ जी सवाल इसलिए है कि मंच पे अभी चार चार डायरेक्टर्स खड़े हुए हैं इंक्लूडिंग यू और आप प्रोड्यूसर हैं इसलिए सवाल आपसे कर रही हूँ कि जिस तरह से जो हॉरर फिल्म्स हैं
उसमें मेन स्ट्रीम जो एक्टर्स हैं वो यूजुअली नहीं आया करते थे, लेकिन अभी बड़े स्टार्स भी जिस तरह से हॉरर फिल्म्स की ओर उनका रुख हुआ है, तो क्या लगता है आपको कि आगे हम अच्छी हॉरर फिल्म बना पाएंगे? बिल्कुल ही, एक्चुअली अगर आप देखें साउथ में तो ये जो जॉनर है हॉरर कॉमेडी का बहुत सक्सेसफुल रहा है, और ये यहाँ की पहली हॉरर कॉमेडी है. सो हम चाहेंगे कि स्त्री 2, स्त्री 3, स्त्री 4, स्त्री 5 चलते रहे हमारे लिए गाड़ी. बट आई फील ये जॉनर इतना इंटरेस्टिंग है क्योंकि आपको जेन्यूनली डराएगा और जेन्यूनली हंसाएगा, और बिकॉज एक ट्रू फैक्ट पे बेसिस है. हम सब ने सुना है ना कि रात को अकेले चल रहे हो और पीछे से आवाज़ आए तो मुड़ना नहीं चाहिए. तो इन मर्दों ने गलती की, इनमें से कोई थोड़े मुड़े हैं. सो आई थिंक बहुत एंटरटेनिंग जॉनर है, और जैसे बड़े पर्दे पे, जैसे डिजिटल का इतना रीच है अभी कि हमें पिक्चरें ऐसे बनानी है जो बड़े पर्दे पे देखने में मज़ा आए, तो इसमें वो हॉरर एलिमेंट आपको एक्चुअली लोगों के साथ देखने में मज़ा आएगा, और आपको जैसे एंटरटेनमेंट भी आपको हंसाएगा भी. तो मुझे लगता है ये जॉनर इज हियर टू स्टे. हम डेफिनेटली इस जॉनर में पिक्चरें बनाने वाले हैं, और हम चाहेंगे ये लिखते रहें, ये एक्ट करते रहें, और वो डायरेक्ट करते रहें. अच्छा अमर जी, गाइज वी विल कंटिन्यू विद द क्वेश्चंस. विल कंटिन्यू द क्वेश्चंस. द आरजे एंड द होस्ट इन मी विल नेवर डाई, एंड आई जस्ट स्पॉटेड टू वेरी इंपॉर्टेंट मेंबर्स ऑफ अ फैमिली. प्लीज वेलकम ऑन द स्टेज सचिन एंड जगर, द म्यूजिक डायरेक्टर्स ऑफ श्री. बारे में पूछने जा रहा था. सो माइंड ब्लोइंग. सो दे हैव कम एट द राइट टाइम. अमर जी द डायरेक्टर, मैं वही पूछने जा रहा था. अभी प्रोड्यूसर ने बोला इतना अबाउट हॉरर रिलेटेड और हमारा जो जॉनर है, तो म्यूजिक क्या प्ले कर रहा था, मैं वही पूछने जा रहा था. और सचिन और जिगर, बहुत बहुत जरूरी था म्यूजिक. तो हाउ वेंट ऑफ विद हॉरर एंड कॉमेडी म्यूजिक को. गाने कितने हैं, हाउ मच द सॉन्ग्स? गाने 18. वेरी गुड. माइंड ब्लोइंग. नहीं 18 नहीं है सर, 18 नहीं है, लेकिन जो हॉरर और कॉमेडी में कॉमेडी और मस्ती का पार्ट है. एक्चुअली जिगर अभी तक ABCD के हैंगओवर में, उसमें 12 गाने थे. बट हाँ, हॉरर कॉमेडी का जो कॉम्बिनेशन है उसमें कॉमेडी और फन का काम जो है वो गाने करते हैं. और हमारा जो डीनो सर का एक सर, मैं तारीफ करूँ अपनी, आप करेंगे? दोनों नहीं करते. सो वी ऑलवेज डन म्यूजिक, न्यू एज म्यूजिक टुगेदर, ऑफकोर्स राज एंड डी के एंड डीनो सर. तो हम लोग काफ़ी एक्साइटेड हैं, और इस फिल्म के जो गाने हैं वो आपको डराने के साथ नचाएंगे ज़रूर, फॉर श्योर. अपार, माय क्वेश्चन इज फॉर यू अपार, हमने आज तक आपको मोस्टली यहां पे, या प्लीज, वी हैव सीन यू मोस्टली डूइंग कॉमेडी रोल्स. विल बी सी यू एक्सपेरिमेंट इन डिफरेंट जॉनर्स. Of course, there's something to come very soon. So I don't want to talk about it. But yes, there's something coming which is not comic. Also, how do you react when you read rumors like you and Fatima being linked together? Oh, wow. What a question, bro. Bro, after shooting for almost 6-7 months, I came back to Bombay. She came back to Bombay. Sanya was in Bombay. So we all caught up. And that's about it, man. I'm married. Please, don't do that. Yeah. Well, yeah, that's one thing. I'm really worried, actually. But nothing. Like, I always kept acting whenever I got a chance. I did Ajji last year, which was, you know, yeah. So I kept doing whatever came my way and whatever I could experiment with. And just got to know that Amar Bhai was making a film. I asked him, "Koi character hai jisme aap mere ko dekhna chahenge?" Exactly like how an actor would approach casting director. I approached his casting directors and they took my audition, and finally, by luck or whatever, you are the find of the season. Yeah, like, so he found me. Or by the way, nobody knows that he acted in Go Go Agon. Oh yeah, that was his discovery role. Chanderi ko bhi bahut achhi tarah se capture kiya hai, the beauty of Chanderi. So I hope everybody enjoys it. Chanderi is beautiful, question. Yeah. I think there's a lot of history attached to it, and really innocent, helpful people there. Or, जैसे मैंने कहा पहले कि बहुत ही है ना छोटा शहर है, but we had no complaints. मतलब सब लोगों ने इतना support किया हमें. और आप अभी आप जाएंगे, हमने हर दीवार पे वहाँ लिख दिया था ओस्त्री कलाना, and nobody had any problems. तो आई थिंक आप सोच सकते हैं कितने प्यारे लोग होंगे. आप यहाँ लिख के दिखाइए किसी की, मतलब मेट्रो सिटी में घर के बाहर ओस्त्री कलाना, एंड सी हाउ दे रिएक्ट. और चंदेरी की साड़ियाँ तो मशहूर हैं. Thank you guys. Thank you so much for all the questions.
And guys, one very important announcement. Today is Dinesh Vijayan's birthday, by the way. Dinu's birthday, so can we have that special cake jo Stree ne apne haathon se banaya hai, jisme uske kuch nakhun bhi gire hain shayad. It's Stree's cake, yeah. Come on, you have to eat it. Thoda vomit hai usme. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Dino. Happy birthday to you. Your first out. We'll be right back.